दोस्तों ये आया फुल सर्विस में, एयर फिल्टर का काम हो गया। अभी हमारे ये रोलान कंपनी का चेन लूबी देखिए 150 ml। हाँ, इसका MRP देखिए 160 रुपीज़, 160 रुपये। तो मारते हैं हम इस तरह देखिए, हाँ ऐसे ये देखिए। फुल सर्विस में है, गाड़ी हो जाएगा फ्री। ऐसे मार दें, यहाँ पे मार देना, आगे बोला इसको ना, हर जगह में पहुँच गया। अभी देखो न्यू मॉडल, अभी इसको हम अच्छा से हाफ चेन को फिट कर देंगे। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, बहुत सारा वीडियो अपलोड हो गया। तो गाड़ी स्टार्ट कर दे, ठीक है ना, अभी कर दे। देखिए स्प्रे मार दिए, तो फटाफट से हम लोग अभी इस कवर को फिट कर लेते। और इस स्प्रे मारे रोलान कंपनी का, पहले वीडियो चलाते, वीडियो से क्वालिटी अच्छा बिल्कुल। करीब 1 मिनट स्टार्ट करके रख दे, 1 से 2 मिनट, और हर जगह में चल गया। देखिए बिल्कुल चेन हो गया फ्री। अब जो आपका जो गाड़ी है बिल्कुल फ्री भागने लगेगा। ये स्प्रे हम लोग मारते हैं, रोलान कंपनी का बहुत अच्छा है दोस्त।